मूवीज में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट कैसे रिकॉर्ड होते हैं, ये देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। नंबर 1 दोस्तों, मूवीज में जो आप पटाखों की आवाज सुनते हैं वो ऐसे गुब्बारों के ऊपर कार चलाकर रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 2 मूवीज में जो घोड़े दौड़ने की आवाज होती है वो पत्थरों से कुछ इस तरह रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 3 मूवीज में जब कोई कीचड़ पे चलता है तो उसकी आवाज कुछ ऐसे रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 4 मूवीज में जो आप उड़ता हुआ एयरक्राफ्ट देखते हैं उसकी आवाज कुछ ऐसे कार्ड से और टायरों की मदद से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 5 मूवीज में जब ब्लास्ट होता है तो उसकी साउंड कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है।